अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, होप सो कि आप सब खैरियत से होंगे। टुडे वी आर गोइंग टू स्टडी अबाउट हाउस सेफ्टी अलार्म। यानी आज हम देखने जा रहे हैं कि हम घरों को किस तरह से जो है वो सेफ रख सकते हैं। देखिए, हाउस स्टैंड्स फॉर यानी कि आप घरों को सेफ किस तरह कर सकते हैं अलार्म के थ्रू। ठीक है, ये हमारा आज का टॉपिक है। सबसे पहले हम इसकी जो है वो कंस्ट्रक्शन देख लेते हैं। कंस्ट्रक्शन में हम क्या क्या यूज़ करेंगे। कंस्ट्रक्शन में इसके आ जाता है हमारे पास एक आ जाता है नैंड गेट, हम इसमें यूज़ करते हैं। एल डी आर स्टैंड्स फॉर लाइट डिपेंडेंट रजिस्टर प्लस जो है वो पुश बटन स्विच यूज़ करते हैं इसमें, और लास्ट पे हम इसमें यूज़ करते हैं अलार्म। इसकी ये कंस्ट्रक्शन दिखाई गई है। इसमें देखें ये रेजिस्टेंस आर है, ये एल डी आर है, यानी कि इसको मैंने डिनोट किया रेड के साथ क्योंकि ये एलडीआर लाइट डिपेंडेंट रजिस्टर है। ठीक है, इसकी डिपेंडेंस लाइट पे होती है। फिर ये हमारे पास इनपुट ए है, ये इनपुट बी है। आगे हमने कनेक्ट किया हुआ है एंड गेट लगाया हुआ है, और सॉरी नैंड गेट, और आगे हमने लगाया हुआ है अलार्म। और इसके साथ ये है हमारे पास पुश बटन स्विच, यानी कि अगर इसके कोई आगे चोर आता है, उसको पाँव उसका प्रेस करता है तो ये अलार्म बजना शुरू हो जाता है। उसके साथ उसके अलावा क्या है कि हमने जो दोनों इनपुट्स हैं इनको हाई पोटेंशियल से कनेक्ट किया हुआ है, जबकि ये नेगेटिव लो पोटेंशियल है। अब देखना हमने क्या है कि पहली चीज़ कि हमने यहाँ पे नैंड ही क्यों यूज़ किया और गेट क्यों नहीं यूज़ किया। उसकी वजह यह है कि डियर स्टूडेंट्स, हमारे पास जो नैंड गेट होता है इसकी मैक्सिमम प्रोबेबिलिटी होती है, क्योंकि ये मैक्सिमम जो है वो आउटपुट ज़्यादा देता है। ठीक है, एंड में भी हमने देखा था कि वो मैक्सिमम देता था, लेकिन नैंड इसलिए यूज किया क्योंकि ये वैल्यूज को इन्वर्ट कर देता है और ये हमें मैक्सिमम प्रोबेबिलिटी देगा। क्योंकि हम तो अलार्म यूज कर रहे हैं सेफ्टी के लिए, तो हमने क्या करना है कि हमने ज्यादा मोस्ट प्रोबेबिलिटी देखनी है कि हम चोर को आसानी के साथ पकड़ सके अगर वो कोई चीज यानी कि चोरी करने के लिए आया। ठीक है, तो क्या होता है कि बेसिकली हमने इस ट्रूथ टेबल को ड्रॉ कर लेना है और आपने क्या करना है कि एक आपने ये सर्किट डायग्राम बना लेनी है। ठीक है, तो आपने इसको कंपैरेटिवली इसके साथ जो है वो साथ साथ समझते जाना और साथ साथ ये टेबल बनाते जाना, और आपको पता चलता जाएगा कि ये हमारे पास मैक्सिमम कब जो है वो ऑन होगा, अलार्म कब बजेगा। अब देखना आपने ये है कि जब 0 इनपुट हमारी होगी तो 1 होगा, 0 एक भी हमारे पास 0 हो जाएगी ना तो आउटपुट 1 होगी। ठीक है, जब दोनों इनपुट 1 होंगे तो तब हमारे पास रिजल्ट 0 होगा। यानी इस एक केस में सिर्फ अलार्म नहीं बजेगा, 3 केसेस में अलार्म बजेगा। और वो 3 केसेस क्या हैं और कैसे हैं उनको हम समझते हैं। सो पहला केस ये है कि ए भी 0 है, बी भी 0 है। याद रख लें कि हमारे पास दो केसेस में जो है वो अलार्म बजेगा। एक तो जब इसके ऊपर पाँव आ जाएगा चोर का, बर्गलर कोई भी आएगा यहाँ पे, तो इसका पाँव उसके ऊपर प्रेस हो जाएगा, तो ये हमें इस केस में एक तो हमें 0 वैल्यू मिलेगी। और दूसरे केस में जब इस लाइट डिपेंडेंट रजिस्टर के आगे कोई आएगा, जैसे लाइट अगर पड़ रही है उस पर, तो फिर तो कोई मसला नहीं। जैसे ही कोई बंदा आएगा वहां पे चोरी करने के लिए, तो वो लाइट डिपेंडेंट रजिस्टर के आगे आएगा, लाइट फ्लक्चुएट होगी। तो दो केसेस में हमारे पास अलार्म बजेगा, एक जब ये प्रेस होगा और एक जब इसके आगे कोई पर्सन आएगा। या फिर ये अगर ये दोनों केसेस हो जाए, यानी कि प्रेस भी हो जाए और इसके आगे भी कोई पर्सन आ जाए, तो तब भी ये ऑन हो जाएगा। अगर ये सिर्फ अकेला ये प्रेस हो जाए तब भी ये अलार्म बजने लग जाएगा। या इसके आगे कोई पर्सन आएगा, सिर्फ ये प्रेस ना भी हो लेकिन इसके आगे कोई पर्सन आ जाएगा, तो तब भी ये बजना शुरू हो जाएगा। अब हम देखते हैं ये ट्रूथ टेबल के साथ कैसे ये रिलेट कर रहा है। फर्स्ट केस में देखें, दोनों इनपुट्स 0 है। मतलब क्या है कि इस लाइट डिपेंडेंट रजिस्टर्स के ऊपर पहले तो लाइट पड़ रही थी। ठीक है, पहले लाइट इसके ऊपर पड़ रही थी, तो इस पे कोई फर्क नहीं पड़ रहा था, इसको मैक्सिमम इनपुट मिल रही थी। जैसे ही इसके आगे कोई पर्सन आया तो अब इसको लाइट मिलना बंद हो गई। लाइट मिलना बंद हो गई तो बी की जो इनपुट है वो 0 हो गई। ठीक है, क्योंकि इसको लाइट मिलना बंद हो गई है। ये लाइट डिपेंडेंट रजिस्टर है। लाइट डिपेंडेंट यानी लाइट पे डिपेंड करता है। जैसे ही इसके आगे कोई पर्सन आया, इसको लाइट नहीं मिल रही, ठीक है, तो इनपुट इसकी क्या होगी 0। और इसके आगे भी क्या हुआ कि कोई पर्सन आया और उसने इसको प्रेस कर दिया। जैसे ही इसको प्रेस किया, यानी इसके ऊपर किसी चोर का पांव आ गया, तो एक चोर यहाँ पे खड़ा है, एक चोर यहाँ पे खड़ा है। तो देखें इसमें भी क्या होगा कि यहाँ से जो करंट फ्लो कर रहा है, यहाँ से जो करंट फ्लो कर रहा है, पहले तो वो इस रास्ते से जा रहा था, इस रास्ते से, तो हमें मैक्सिमम वैल्यू मिल रही थी, इनपुट 1 मिल रही थी। लेकिन अब
क्योंकि इसको प्रेस हो गया, अब ये भी एक सर्किट बन गया, ये भी एक लूप बन गया। तो अब जो करंट है वो इस लूप में से भी पास करेगा, इस लूप में से भी। तो अब इस केस में जब इस में से करंट इस लूप में पास करता रहेगा तो यहाँ पे फिर इनपुट जो है वो नहीं मैक्सिमम मिलेगी, यानी कि यहाँ पे भी इनपुट क्या होगी, 0 0 0 0 0 क्या है, यानी कि इसके आगे पर्सन भी खड़ा हुआ है और ये प्रेस भी हो गया, दोनों दो चोर है हमारे पास, 0 0। तो ये क्या होगा, हमारे पास अलार्म बजना शुरू हो जाएगा। अब केस देखते हैं कि हमारे पास क्या होगा, कि हमारे पास चोर आएगा जो इसको प्रेस करेगा, लेकिन इसके आगे नहीं आएगा। यानी अब एक चोर है जो कि इसके जिसका पांव इसके ऊपर आ गया है, लेकिन इसके आगे कोई भी नहीं आया, तो अलार्म तो फिर भी बजेगा। कैसे, अब हम देखते हैं। ये देखना आपने, सेकंड केस देखते हैं। सेकंड केस ये है कि आपके पास इसको लाइट मिल रही है, यानी इसके आगे कोई पर्सन नहीं आया। तो मतलब क्या है कि ए की इनपुट क्या है, सॉरी ये हमारे पास बी है, बी की इनपुट क्या है, 1 है, बी की इनपुट 1 है, क्योंकि इस पे लाइट पड़ रही है, ये लाइट डिपेंडेंट है, जब तक पड़ती रहेगी इसकी इनपुट 1 रहेगी। अब देखें, लेकिन ये जो हमारा ए है जो कि ये इसके साथ कनेक्टेड है, ये देखें ए जो है वो इसके साथ कनेक्टेड है। अगर इसके आगे कोई पर्सन आता है और इसको प्रेस कर देता है तो फिर करंट देखें इस फ्लो में, इसमें जो है वो मूव करता रहेगा करंट इस लूप में, यानी कि यहां तक करंट नहीं पहुंच पाएगा। तो मतलब A0, यानी अब A0 है, B1 है, लेकिन इस केस में भी देखिए आपका अलार्म बज रहा है। कैसे बज रहा है, क्योंकि इसके आगे कोई पर्सन आ गया है, इसने इसको प्रेस कर दिया। अब एक चोर था, ठीक है, तो पहला केस देखा था दोनों आए थे तो 1 हो गया था। अब इस केस में हमने ये देखा कि इसके आगे पर्सन आया तो फिर भी ये ऑन हो गया। अब हम थर्ड केस देखते हैं। थर्ड केस में ये होगा कि इसके आगे तो कोई पर्सन नहीं आएगा, चोर इसको तो प्रेस नहीं करेगा, लेकिन लाइट के आगे कोई पर्सन आ जाएगा। ये देखें लाइट है, ये पहले लाइट पड़ रही थी, अब इसके आगे कोई पर्सन आ गया, तो चूंकि ये लाइट डिपेंडेंट है, यहां पे कोई पर्सन आ गया, कोई बर्गलर आ गया, ये तो लाइट डिपेंडेंट है। तो जैसे ही इसको आगे कोई पर्सन आएगा तो लाइट तो फ्लक्चुएट होगी, लाइट नहीं मिलेगी। तो मतलब क्या है, ये इनपुट ये क्या हो जाएगी, ये 0 हो जाएगी, जबकि इसको तो प्रेस ही नहीं किया ना। जब इसको प्रेस नहीं किया तो फिर करंट यहां से पास कर रहा है तो यहां तक पहुंच जाएगा, क्योंकि इधर तो जाएगा ही नहीं, ये तो ओपन है, इसको क्लोज ही नहीं किया। तो ए की इनपुट क्या है, अब 1 है, क्योंकि इसको मैक्सिमम करंट मिल रहा है। ए की इनपुट 1, बी की 0, ए की इनपुट 1, बी की इनपुट 0। इस केस में भी अलार्म बज जाएगा। पहले केस में हमने देखा था कि पांव भी प्रेस हुआ था एक चोर का, दूसरा चोर इसके सामने आ गया था, तो दोनों यानी कि 0 0 थे, तो हमारे पास 1 हो गया था। सेकंड केस हमने देखा कि इसका पांव पुश प्रेस हुआ, ठीक है, यानी कि हमारे पास बी क्या हो गया 1, जबकि ए क्या हो गया 0, यानी कि इसके आगे कोई पर्सन नहीं आया, लेकिन इसके आगे इसका पांव चोर का आ गया था। थर्ड केस में हमने देखना है, थर्ड केस में ये होगा, ये तो हमारे पास ओपन है, देखें ये हमारे पास क्या है, ये जो हमारे पास कनेक्टेड है ये ओपन है तो मैक्सिमम करंट मिलेगा, A1 होगा, जबकि इसके आगे कोई पर्सन आ गया, फ्लक्चुएट हुआ, लाइट डिपेंडेंट है तो B0 हो गया, 1 बज गया। अब एक केस ऐसा है जिसमें हमारे पास अलार्म नहीं बजेगा, और वो कौन सा केस है कि इसको भी लाइट मिलती रहे, यानी इसको लाइट मिलती रहेगी तो मैक्सिमम वोल्टेज मिलता रहेगा, मैक्सिमम करंट मिलता रहेगा, ये 1 होगा। इसी तरह इसके आगे भी कोई पर्सन नहीं आएगा, यानी कोई चोर नहीं आया, कोई ना तो इसके आगे आया है ना इसके आगे आया, तो मतलब ए भी मैक्सिमम है, बी भी मैक्सिमम है। तो चूंकि 1 1 है और नैंड गेट है, नैंड गेट क्या करता है, 0 कर देगा उसको, तो इस केस में हमारे पास क्या होगा, अलार्म नहीं बजेगा। ठीक है हमारे पास। सो दैट वाज ऑल अबाउट हाउस सेफ्टी अलार्म एंड होप सो कि आपको ये अच्छी तरह से समझ आ गया होगा। मजीद अगर कोई क्वेश्चन है तो आप इसमें जो है वो कमेंट्स के थ्रू आप मुझसे पूछ सकते हैं।